السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حاضرین اکرام, جو موضوع مجھے دیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت مربی و معلم, اس موضوع کی وضاحت کرتے ہوئے ہم اور آپ اس بات کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ماتحت کے لوگوں کو یعنی صحابہ رضی اللہ عنہم کی تعلیم و تربیت کس طریقے سے کرتے تھے. یہی چیز اس موضوع کے اندر دکھائی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت مربی و معلم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ عنہم کی تعلیم و تربیت کس طرح سے کرتے تھے. اس چیز کی وضاحت مختصر طور پر میں آپ کے سامنے کرنی ہے. حاضرین اکرام, صحابہ رضی اللہ عنہم میں چھوٹے بچے بھی تھے, بڑی بھی تھے, بوڑھی بھی تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کو اس کے حساب سے سمجھایا کرتے تھے. چھوٹے بچے تھے تو اس کو اس انداز سے سمجھاتے تھے, بڑے تھے تو بڑوں کو اس کے انداز سے سمجھاتے تھے, عمر دراز تھے تو ان کے حساب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعلیم و تربیت فرماتے تھے. اور یہ تعلیم و تربیت یہ جو چیز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت مربی و معلم, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے تربیت اور تعلیم فرماتے تھے, اس چیز کی جانکاری, اس چیز کا علم ہم میں سے ہر ایک کو ہونا چاہیے. ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ اس کی جانکاری, اس کا علم ہر مسلمان کو ہو, اس لیے کہ ہر مسلمان اپنے ماتحت کے لوگوں کے ذمہ دار ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور حدیث ہے, کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ, کہ تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہیں اور ہر آدمی سے ان کی ذمہ داری کے تعلق سے اپنے ماتحت کے لوگوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری نبھائی کہ نہیں نبھائی. اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے جو سب سے بڑا کردار ہوتا ہے وہ تعلیم و تربیت کا کردار ہوتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے بڑی کردار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبھائی وہ تعلیم و تربیت کے کردار, اسی وجہ سے صحابہ صحابہ بنے اور اسی وجہ سے صحابہ کو رضی اللہ عنہم کا لقب ملا. اور اس کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی, جو آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر بڑا احسان فرمایا ہے کہ انہیں میں سے ایک رسول ان کے اندر مبعوث فرمایا, اور وہ رسول اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں اور انہیں پاک کرتے ہیں, شرک سے کفر سے ان کو پاک کرتے ہیں, اور کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. اور یہ چار ذمہ داریاں اس آیت کریمہ کے اندر جو اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہے, ان چاروں ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے جو سب سے بڑا کردار ہونا چاہیے وہ تعلیم و تربیت کا کردار ہے. تعلیم و تربیت ہی کے ذریعے سے ان چار چیزوں کو ادا کی جا سکتی ہیں. تو حاضرین اکرام, ہمیں اور آپ کو جاننی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے تعلیم و تربیت فرمایا کرتے تھے. سب سے پہلے ہم آپ کے سامنے رکھیں گے چھوٹے چھوٹے بچے جن کی تعلیم و تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, کیونکہ ہمارے ماتحت جو ہے وہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں. ہر آدمی کی خواہش اور ہر آدمی کی تمنا یہی ہوتا ہے کہ ہم جیسے بھی ہیں لیکن ہمارے ماتحت میں جو بچے ہیں یہ سدھر جائیں, یہ بہتر ہو جائیں, اور ہمارے ماتحت میں جو لوگ ہیں یہ ہم سے بھی بہتر ہو دین کے معاملے میں, اخلاق کے معاملے میں, دنیا اور آخرت میں کامیابی ہو. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں دیکھنی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے تعلیم و تربیت فرمایا کرتے تھے. مسلم شریف کی ایک حدیث ہے, انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال خدمت کی,
10 साल ये छोटा मोटा अरसा नहीं है, एक दो दिन का अरसा नहीं, बल्कि एक लंबा अरसा है कि 10 साल हमने नबी सल्लम की खिदमत की, लेकिन नबी सल्लम ने हमें कभी भी किसी भी चीज़ के लिए आपने कभी डांटा नहीं, आपने कभी थप्पड़ नहीं मारा, कभी डांटा ही नहीं। तो इससे क्या मालूम होता है कि नबी सल्लम किस कदर ऊँचे पैमाने के और किस कदर बुलंद मकाम के मुअल्लिम और मुरब्बी थे कि एक खादिम अल्लाह के नबी सल्लम के पास है और 10 साल आपकी खिदमत करते हैं, लेकिन कभी भी नबी सल्लम ने उनको ना डांटा, ना पीटा, ना ही झिड़का है। इसी तरीके से नबी सल्लम हर मामले में बच्चों की तरबियत फरमाया करते थे। एक मरतबा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हसन रज़ी अल्लाह अन्हु सदक़े के खजूरों में से एक खजूर उठाकर उन्होंने अपने मुंह में डाल ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने सदक़े की खजूरों में से एक खजूर उठाकर मुंह में डाल ली, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कह कह इरमे बिहा, कि इसे फेंक दो, इसे फेंक दो, क्या तुम्हें नहीं मालूम है कि हम सदका नहीं खाते हैं। तो आप देखें कि एक छोटा बच्चा था, उन्होंने खाने की चीज़ दी, उन्होंने उठाकर मुंह में डाल ली, लेकिन नबी सल्लम ने उस मौके पर उनको ना डांटा, ना पीटा और ना ही थप्पड़ रसीद की, बल्कि नबी सल्लम ने बड़े प्यार से, बड़े अच्छे अंदाज से आपने उनको समझाया कि उस चीज़ को फेंक दो, और आपने उनको समझाया कि क्या तुम्हें नहीं मालूम कि हम सबका नहीं खाते हैं। तो ये चीज़ हमें और आपके लिए भी ज़रूरी है कि बच्चों की तालीम और तरबियत में एक अच्छा मुरब्बी और मुअल्लिम बनने के लिए कि उनको समझाया जाए, हर बात डांट के झिड़क के ना कहा जाए, क्योंकि बच्चों के अंदर एक शऊर होता है, उनके अंदर एक एहसास होता है। ये अगरचे एक छोटा बच्चा कुछ देर के बाद भूल जाता है उस चीज़ को, लेकिन फिर भी बड़े समझदार होते हैं, उनको समझाने से उनको समझ में आ जाती है। नबी सल्लम ने उनको समझाया और उनको ये बात समझ में आ गई। इसी तरीके से एक बुखारी मुस्लिम के हदीस हैं, उमर बिन अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु खुद बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी परवरिश किया करते थे और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दस्तरखान में था और मेरा हाथ इधर उधर घूमता था। तो नबी सल्लम ने जब देखा कि मेरा हाथ इधर उधर घूम रहा है प्लेट में, कभी यहाँ से कभी वहाँ से हम खा रहे हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लम ने इससे मना फरमाया। आपने फरमाया कि या गुलाम, अपने सामने से खाओ, बिस्मिल्लाह कह के खाओ, और तुम्हारे सामने जो है वहाँ से शुरू करो। अबू सलमा, उमर बिन अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम की इस बात के बयान के बाद, ये चीज़ फरमाने के बाद मेरा यही हाल रहा, मैं इसी तरह से खाना खाया करता था। तो आप देखें कि यहाँ भी अबू उमर बिन अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लम ने जो तालीम दी, ना नबी सल्लम ने उनको डांटा और ना ही थप्पड़ रसीद की, बल्कि बड़े प्यार से और बड़े प्यारे अंदाज से नबी सल्लम ने उनको समझा और उन्होंने इस चीज़ का इकरार किया कि जब से रसूलुल्लाह सल्लम ने मुझे सिखाया उस वक्त से लेकर अब तक मैं उसी तरीके से खाना खाता हूँ और मेरे खाने का रूल उसी तरीके से रहा है जिस तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है। तो ये चीज़ हमें और आपके लिए भी ज़रूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लम छोटे छोटे बच्चों की तालीम और तरबियत किस तरीके से फरमाते थे, हमें और आपको ये चीज़ जानना ज़रूरी है। बच्चों की तालीम और तरबियत के ताल्लुक से एक बेहतरीन मुअल्लिम व मुरब्बी बनना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लम अपने मातहत के लोगों की तालीम और तरबियत फरमाया करते थे, इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लम ने बच्चों की तालीम और तरबियत के ताल्लुक से आपने फरमाया कि अपने औलाद को नमाज की तलकीन करो, और अगर वो 7 साल के हो जाए तो उनको नमाज की तलकीन करो, और अगर 10 साल के हो जाए और अगर उनमें सुस्ती और काहली हो तो उन पर थोड़ी सी ज़र्ब लगाया करो। तब देखें कि यहाँ पर भी अल्लाह के नबी सल्लम ने बच्चों की तालीम और तरबियत के ताल्लुक से आपने रहनुमाई फरमाई कि बच्चा 7 साल के हो जाए तो नमाज की तलकीन करो, और अगर 10 साल के हो जाए तो उनको थोड़ी सी ज़र्ब लगाया करो। आप यहाँ पर गौर करें कि और दीगर चीज़ों में अल्लाह के नबी सल्लम ने ज़र्ब की बात नहीं फरमाई, लेकिन नमाज के ताल्लुक से अल्लाह के नबी सल्लम ने ज़र्ब की बात फरमाई, क्योंकि नमाज तौहीद के बाद ये सबसे बड़ी इबादत है अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ, नमाज तौहीद के बाद ये सबसे बड़ी नेकी है अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ, और नमाज तौहीद के बाद ये सबसे बड़ी कामयाबी का ज़रिया है इस्लाम के अंदर। इसलिए नबी सल्लम ने नमाज की, नमाज से सुस्ती और काहली ना बन जाए, जिसकी बुनियाद पर आपने बच्चों को
थोड़ी सी ज़र्ब लगाने की बात की, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है। जबकि दूसरी चीज़ों के बारे में हम ज़र्ब भी लगाते हैं, हम पीटते भी हैं, हम डांटते भी, अगर स्कूल टाइम से नहीं जाते हैं या दूसरी चीज़ें टाइम पर नहीं करते हैं या हमारी बातें नहीं सुनते हैं, तो इन तमाम बातों पर हमारी डांट डपट तमाम चीज़ें होती हैं। लेकिन नबी सल्लम ने जिस तरीके से तालीम का किरदार आप निभाए हैं और तालीम और तरबियत के किरदार आप निभाएँ, हमारा रवैया उस तरीके से नहीं होता है, जबकि उसी तरीके से हम और आपका रवैया होना चाहिए जैसे अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान फरमाई। तो हाजरीन इकराम, तो हमारा किरदार एक मुरब्बी और मुअल्लिम होने के हैसियत से, एक ज़िम्मेदार आदमी होने के हैसियत से, हमें और आपको अल्लाह के रसूल सल्लम की ज़िंदगी को अपनाना ज़रूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके से तालीम और तरबियत फरमाया करते थे। सिर्फ़ अल्लाह के नबी सल्लम ने सिर्फ़ छोटे बच्चों के नहीं बल्कि बड़े जो आदमी होते हैं उनको उनके हिसाब से तालीम फरमाया करते थे, उनकी तरबियत फरमाया करते थे। मिसाल के तौर पर आप ये बहुत मशहूर वाक़िया सुने होंगे कि एक देहाती आदमी मस्जिद नबवी में आए और मस्जिद नबवी के किसी कोने में पेशाब करने लगे। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम इस बात की कोशिश करने लगे कि उनको रोका जाए, उनको डांटा जाए, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लम ने उनसे सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से मना फरमा दिया। जबकि ये एक बहुत बड़ी गलती थी, किसी मस्जिद में आके किसी मस्जिद के कोने में पेशाब कर देना ये कोई छोटी मोटी गलती नहीं है। आज के दौर में भी हम लोग इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई आदमी आए और मस्जिद में आके किसी कोने में पेशाब कर दे या कहीं पर थूक दे। तो ये चीज़ सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के ईमान इतने ऊंचे और इतने पैमाने में थे, इसके बावजूद भी सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी सल्लम की बातों को मानते हुए उस आदमी को उस चीज़ से रोके नहीं। जब वह आदमी वो काम कर चुके, पेशाब कर चुके, फिर अल्लाह के नबी सल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि वहाँ पर पानी डाल दिया करें, उसकी सफाई कर दिया करें। फिर अल्लाह के नबी सल्लम ने उस आदमी से समझाया कि ये मस्जिद है, ये अल्लाह का घर है, यहाँ पे अल्लाह की इबादत की जाती है, ना कि यहाँ पे पेशाब पाखाने की जगह है। तब देखें कि एक आदमी जो अनजान आदमी है जिनको कुछ नहीं मालूम है, उसको अल्लाह के नबी सल्लम ने किस तरीके से समझाया और किस तरीके से उनको तालीम दी और किस तरीके से उनकी तरबियत फरमाई। तो ये चीज़ हम और आपके लिए भी ज़रूरी है कि हम अपने मातहत के लोगों को दीन की तरफ बुलाने के लिए नबी सल्लम के उसवाए हसना को अपनाना ज़रूरी है। इसी तरीके से जो गैर मुस्लिम हैं उन गैर मुस्लिमों को दीन की तरफ बुलाने के लिए भी अल्लाह के नबी सल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को ट्रेनिंग दिया करते थे, इसकी तालीम और तरबियत फरमाया करते थे। जैसे मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु ख़ुद बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम ने मुझे यमन की तरफ भेजा और आपने फरमाया कि तुम ऐसे लोगों के पास जा रहे हो जो अहले किताब हैं, तो उनके पास जाने के बाद सबसे पहले उनको तुम इस बात की दावत देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल हूँ। जब वो लोग इस चीज़ का इकरार कर ले तो फिर उनको ये बताना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे ऊपर पंच वक्ता नमाज़ें फ़र्ज़ की है। जब वो लोग इस चीज़ का भी इकरार कर ले तो फिर उनसे कहना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे ऊपर ज़कात फ़र्ज़ की है, उनके मालदारों से ज़कात ली जाएगी और उनके गुरबा और फ़करा में तकसीम कर दी जाएगी। तो अब देखें कि नबी सल्लम ने एक के बाद एक बयान करके आप सल्लम तालीम तरबियत आप फरमा रहे हैं। तो आप कितने ऊंचे मकाम और कितने बुलंद किरदार के मुअल्लिम और मुरब्बी थे कि आपके तालीम और तरबियत ही के नतीजे में सहाबा बने, सहाबियात बने और सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम बने, सहाबियात रज़ी अल्लाहु अन्हुन्ना बने। हमें और आपको भी इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम तालीम और तरबियत के मामले में रसूलुल्लाह सल्लम का जो किरदार है उस किरदार को अपनाएं और अपने मातहत के लोगों के साथ वैसे ही रवैया इख्तियार करें जैसे रसूलुल्लाह सल्लम ने किया है। हाजरीन इकराम, रसूलुल्लाह सल्लम बहैसियत मुरब्बी और मुअल्लिम, नबी सल्लम ने वैसे ही किरदार निभाया जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया कि उद्उ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा, कि तुम अपने रब की तरफ लोगों को बुलाओ हिकमत के साथ, चाहे वो तालीम और तरबियत के ज़रिए से हो, चाहे वो दरस तदरीस के ज़रिए से हो, चाहे वो खिताबत व तकरीर के ज़रिए से हो, चाहे वो किसी भी मजलिस के ज़रिए से हो, जैसे भी उनको अपने रब की तरफ बुलाया जाए तो बड़े ही हिकमत के साथ, ऐसा ना हो कि उनको
चोट पहुंचे, उनके दिल में बड़ी तकलीफ हो और बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो, नहीं बल्कि बड़ी ही हिकमत के साथ जैसे नबी सल्लम ने बयान फरमाया। नबी सल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को कभी टोकते भी थे तो इस अंदाज़ में टोकते थे कि उनको मालूम नहीं होता था कि मुझे टोका जा रहा है, बल्कि उनको ये एहसास होता था कि नबी सल्लम मेरी तरबियत फरमा रहे हैं, नबी सल्लम मेरी तालीम फरमा रहे हैं, नबी सल्लम मेरी तरबियत व तालीम फरमा रहे हैं, ना कि नबी सल्लम मुझे डांट रहे हैं और फटकार रहे हैं। जबकि हमारा मामला ऐसा नहीं होता, हम एक बार तो सही अंदाज में बोलते हैं लेकिन दूसरी बार में तीसरी बार में हम खुद घबरा जाते हैं या तो खुद उनके ऊपर टूट पड़ते हैं, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। जबकि हमारा और आपका यही रवैया होना चाहिए कि नबी सल्लम ने जिस चीज़ को एक मर्तबा किया तो हम उस चीज़ को बार बार करें, हम उस चीज़ को बार बार करें। नबी सल्लम ने एक मर्तबा किसी के तालीम और तरबियत फरमाई तो यही चीज़ हमारे आपके लिए आइडियल और नमूना है कि हम उसी चीज़ को बार बार इख्तियार करें, तभी हम और आप एक अच्छे मुरब्बी और एक अच्छे मुअल्लिम और हमारे मातहत के लोगों के एक बेहतरीन सलाहकार बन सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ, हम तमाम मुसलमानों को तालीम और तरबियत के मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वाए हसना को अपनाने के तौफीक अता फरमा। आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमुर राहमीन। आमीन।